हेलो दोस्तों, स्वागत है। आप देख रहे हैं टैक्सी प्लान और आज हम आपके लिए कराएं एक और वीडियो। जैसा कि आप देख रहे होंगे कि आरसीबी पिन है, इनको आरसीबी पिन बोलते हैं। तो दोस्तों ये देश में सेट बॉक्स में यूज होती है। ज़्यादातर आपने देखा होगा कि आप सेट बॉक्स या वेस्ट में लगाते हैं तो इनकी ये पिन टूट जाती है। टूट जाने से ये पूरा ख़राब हो जाता है। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये आरसीबी पिन को। अगर ये टूट जाए तो इसको कैसे नई आप लगा सकते हैं। मार्केट से आप मंगा के इसको नया बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, केवल लेने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप ये सोचो कि अगर इसकी ये पिन टूट गई है तो आप इस सारी केवल चेंज को कनेक्शन करने के लिए आपके पास सोल्डरिंग आयरन लगेगा, सोल्डरिंग वायर लगेगा और सोल्डरिंग पेस्ट लगेगा। ठीक है दोस्तों, हो सके तो आप कटर का यूज़ कर सकते हैं। फिर छोटी मोटी वायर कट करने के लिए आप पेस्ट का यूज़ करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। कहिया, सोल्डरिंग आयर, सोल्डरिंग पेस्ट रिप्लेस करने के लिए। ठीक है दोस्तों, इसको चेंज करके आपको बता दें कैसे चेंज करना है। ठीक है दोस्तों,
ये हो चुकी हमारी केबल एकदम रेडी। जैसा कि आप देख रहे होंगे शानदार तरीके से हमने पुरानी केबल को नए केबल सॉकेट में कन्वर्ट कर दी है बड़ी आसानी से। बहुत ही सिंपल प्रोसेस था, टिपिकल कोई प्रोसेस नहीं था। आप घर पे ही बड़ी आसानी से कर सकते हैं। इसी तरीके से आप दूसरे वाले सिरे को या दूसरी वाली केबल को आप घर पे ही जोड़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर ये हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें, जिससे कि मैं आपके लिए ऐसे नॉलेजेबल वीडियो आपको लेकर आता रहूं। ठीक है दोस्तों, अगर आप लाइक कर देंगे तो थोड़ा सा हौसला बढ़ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय, शब्बा खैर। देखते रहें टेक सीखो ज्ञान। धन्यवाद दोस्तों।